कोरोना। इसके मुख्य लक्षण सिम्टम: सूखी खांसी, गले में दर्द, अचानक बहुत कमजोरी। यह बीमारी हमारे फेफड़े पर हमला करती है। जब बीमारी ज़्यादा आगे बढ़ती है तो फेफड़े पर सूजन आती है, जिसकी वजह से पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होती है। मगर सब लक्षण या सिम्टम आने से पहले सबसे पहले बुखार आता है। बुखार आना एक अहम सिम्टम या लक्षण है। बुखार आते ही हमें अलर्ट होना चाहिए। बुखार, खांसी, इन सभी लक्षणों का अभ्यास करके हमें होम्योपैथिक दवा लेना चाहिए। अगर हम ताबड़तोड़ बुखार, सूखी खांसी, सांस लेने में तकलीफ, इन लक्षणों पर दवा लेंगे तो कोरोना भागना है। जय हनुमान, जय होम्योपैथी।